अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके। उम्मीद करती हूँ मैं आप ठीक ही होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह आपको खुश रखे। और यहीं कहीं मेरे बहन भाई देश प्रदेश में रहते हैं, अल्लाह अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। और इन्हीं नेक दुआओं के साथ हम अपनी वीडियो करते हैं गाज़। वीडियो गाज़ कुछ यूँ है कि हम बना रहे हैं शाम के खाने में बिरयानी, जो कि मसाले वगैरह मैंने आपको सारे डालते हुए दिखा दिए थे। ये जी हमारे गोश्त को लग रही भुनी, ये बीफ वाला है गोश्त, और सारे मसाले इसमें डाल दिए हैं। इमली, आलू बुखारा, जो कि दही वगैरह, बिरयानी मसाला, हर चीज़ मिक्स करके इकट्ठी रख दी थी। तो जी आज बिरयानी बना रहे हैं हमारे बच्चे, इसलिए ज़्यादा मैंने चीज़ें नहीं दिखाई, क्योंकि वो भी कह रहे थे कि हमने भी रेसिपी बनाने का तरीका सीखना है। तो जी मैं आज खुद बैठ के वीडियो बना रही हूँ और बच्चे मेरे बना रहे हैं। अभी जी भुनने नहीं लगी, हमने रखा हुआ था प्रेशर से निकाल के अब कढ़ाई में लगा रहे भुनी, तो प्रेशर हमने उतार दिया है क्योंकि गोश्त हमारा गल चुका है। अब चावल बॉयल करेंगे और बिरयानी हो जाएगी तैयार। गोश्त को भुनी लग चुकी है और अब हम उतारने लगे हैं नीचे। अब जी कढ़ाई में हम चावल बॉयल करेंगे वॉश करके। जीरा, पुदीना और लौंग पानी में डाल के रख दी ऊपर चावल बॉयल करने के लिए। पानी को उबाला आ चुका है, अब हम डालने लगे हैं चावल बॉयल करने के लिए। चावल जी हमारे बॉयल हो चुके हैं, अब हम छानने से छान लेते हैं इनको। बिरयानी मसाले की एक तह लग गई और चावल गोश्त की भी लग गई है। अब डालेंगे हम फूड कलर और साथ लगाएंगे प्याज और पुदीना। लेमन हमारे गांव से मिला नहीं है।
चावल जी हमारे हो चुके हैं, अब हम जाके कमरे में खाते हैं। बड़ा सोना है कि लाया खाना और अब हम हो गए फ्री, हम लगे हैं सोने क्योंकि खाना खाए हुए भी हमें 1 घंटा हो चुका है। बिरयानी सबको माशाल्लाह बड़ी पसंद आई, बड़ी टेस्टी बनी थी, खट्टी खट्टी जूसी जूसी। और आपको भी अगर पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताना, अच्छे अच्छे कमेंट किया करें। तो इसी के साथ हम चाहते हैं आपसे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, ओके बाय, दुआओं में याद रखना। कल को फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दे इजाज़त, ओके बाय।